Hi. Now next topic is life cycle damage and control of pest. So as per your syllabus, we have to study four pests. The first one is this cotton spotted bollworm. This is an agricultural crop pest. Second pest which we have to study, that is stored grain weevil. That is a stored grain pest. Third will be the housefly. Housefly, that is a pest of medical importance. And fourth will be stable fly. That is a pest of veterinary pest. So there are four pests in your syllabus and we have to study life cycle, damage and control of these pests. So the first we are going to discuss this spotted bollworm, cotton spotted bollworm. This is the name of the pest of cotton. This classification, it is important. Classification Arthropoda, that is a phylum, and class Insecta. These two things, these are not difficult to remember, phylum Arthropoda and class Insecta. But you have to remember order. Order Lepidoptera, family Noctidae. And genus Earias vitella. This is a entomological name of this insect, Earias vitella. Phylum Arthropoda, class Insecta, order Lepidoptera and family Noctidae, genus Earias vitella. This is adult cotton spotted bollworm Earias vitella in folded wings, folded condition. Observe this band, green color band on the forewing. Again the same adult, the wings are spreaded condition. So here other names are given, this is not of your syllabus, but for just your understanding, there are other bollworms are also. American bollworm, that the name is Helicoverpa armigera. Pink bollworm, Pectinophora gossypiella. Spiny bollworm, Earias insulana. These are all bollworms which attack the cotton crop. Here, these are the four photographs. This is just for your understanding how these pests attack. This is young boll and this small caterpillar is boring. छेद बना रही है यहाँ पे, बोरिंग द यंग फ्लावर बर्ड एंड कॉटन बॉल. इट एंटर्स इन टू दिस एंड फीड इन इंटरनल. सो हियर ऑल्सो दिस इज द कैटरपिलर बोरिंग द यंग बर्ड, फ्लावर बर्ड. दीज आर द एग्स लेड ऑन द लीव्स. फुल्ली मैच्योर कैटरपिलर, फिफ्थ इंस्टार लार्वी. That is called fifth stage larvae of this insect. It has a biting and chewing type of mouth parts and it feed on the leaves as well as these young flower bud as well as young balls, cotton balls. Okay, this is life cycle. This life cycle you have to draw, not this picture, you just write the adult, larvae, pupae, like this. But these things are important. I read this. Starting from this adult moth. Adult moth. Adult is a creamish white with a central green band on forewing. Lifespan is 8 to 10 days. Lifespan means it survives for 6 to 10 days. And it is a creamish white color. और उसमें क्या है कि सेंट्रल ग्रीन कलर का बैंड उसके फोर विंग्स पे होता है, जैसे हमने देखा है फर्स्ट डायग्राम में हमने देखा था. सो नेक्स्ट इज द एग्स. सो द अडल्ट फीमेल मॉथ ले 200 टू 400 एग्स. एग्स आर ब्लूइश ग्रीन इन कलर. द एग्स आर लेड सिंगली ऑन फ्लावर और बर्ड्स और पेडंकल. So eggs, where they are laid? They are laid on flowers, young buds of flower or young balls, where after hatching of the larvae, they immediately start boring that
young flower bud and enters inside the flower. 3 to 4 days is the incubation period. Incubation period is 3 to 4 days of this egg. After that, the young one hatch. This is the young one, first instar, first stage caterpillar. After hatching the egg, it is a first stage. Then it molds into second instar. Second instar molds into third instar, third, fourth, fourth to fifth, fifth to sixth. So there are total 6 instar. Here in this diagram only 4 are shown, but there are total 6 stages. That is called instar. 6 instar larvae or stages are there. So total days required for this larval development is 12 to 18 days. 12 to 18 days means how? When the temperature of the environment is higher, then the days required for the development is less. When the temperature is lower in winter, the days required for the larval period is more, 18 days. So you consider 18 is a winter day and this 12 is in the August, September when the humidity and temperature is high. So 12 to 18 days larval period. Fully grown larva is 1.5 to 2 centimeter long. Fully grown larva means 6 instar larva is 1.5 to 2 centimeter long. Light brown or light green in color. Color of this larva is light brown or light green. Then after the complete development of larva, the 6 instar larva stop feeding and it falls on the ground and it get pupated, that is called pupation. It forms a cocoon, pupa form karta hai. Pupation on plant or in soil among the fallen leaves. Jo niche patte pade hote hai, dry patte, uske andar ye pupa banta hai. And pupal period is 7 to 10 days. Again, 7 matlab jab humidity and temperature jada hota hai, to 7 days. And winter mein जब टेम्परेचर कम होता है तो प्यूपल पीरियड इज लॉन्गर 10 डेज. तो यहां पर ये जो प्यूपा है, ये प्यूपा हैच होता है आफ्टर 7 टू 10 डेज के बाद में अडल्ट में, अडल्ट मेल एंड फीमेल, एंड देन अगेन द लाइफ साइकिल स्टार्ट. सो दिस इज अबाउट द लाइफ साइकिल. इन द एग्जामिनेशन यू डू नॉट हैव टू ड्रॉ दिस डायग्राम, यू हैव टू राइट द अडल्ट फिफ्थ फर्स्ट इंस्टार, सेकंड इंस्टार, थर्ड इंस्टार, फोर्थ इंस्टार, लाइक दैट प्यूपा. दिस वर्ड्स यू हैव टू राइट एंड दिस एक्सप्लेनेशन एंड पर्टिकुलरली द डेज रिक्वायर्ड फॉर द डेवलपमेंट ऑफ दैट पर्टिकुलर स्टेज इज इम्पोर्टेंट. सो हियर द अगेन द एक्सप्लेनेशन ऑफ द स्टेजेस. एग्स आर स्पेरिकल ब्लूइश ग्रीन, लेस देन 0.5 mm इन डायमीटर. एग्स आर लेड सिंगली ऑन मोस्ट part of the cotton plant, particularly flower bud and balls. Larva, fully grown larva is about 1.3 to 1.8 centimeter long, stout and spindle shaped, bearing number of long setae. Setae matlab hair like structure on their body, long setae on each segment. There are 6 larval instar, means 6 larval stages hote hain. And total larval development takes 12 to 18 days. Larvae are brownish white with a number of brown and milky white marking. Pupa. Pupation is in a boat shaped tough silken cocoon. Pupation kaha hota hai? Boat shaped tough silken cocoon. Matlab ye patte jama karke uska silk dhage mein aisa ek ghar banate hain. That is called cocoon. That is dirty white to brownish in color. Pupae are found on plants or on fallen buds of and balls. Pupal period is 7 to 10 days. Pupal period is 7 to 10 days. These all we have to see in that diagram, life cycle diagram. Again, this is the same thing. Adult.
adult moths are quite distinctively creamish white in color. Distinctively creamish white in color with a central green wedge. Central green wedge means band running from proximal to the distal edge of the forewing. Forewing मतलब ऊपर वाले जो पहले वाले forewings हैं, उसके ऊपर ये green color का एक center में band होता है starting head से लेके end तक proximal to distal edge of forewing. Hind wings are pale whitish in color. Oviposition takes place in the night. Female deposits 2 to 3 eggs on leaf bract. लीफ बैक पे वो एग लिंग करते हैं, फ्लावर बर्ड पे एग लिंग करते हैं, टेंडर लीफ पे करते हैं, यूजुअली ऑन अंडर सरफेस. फिकंडिटी इज 200 टू 400 एग्स पर फीमेल. फिकंडिटी मतलब हाउ मेनी एग्स लेड बाय पर फीमेल, दैट इज कॉल्ड फिकंडिटी. दैट इज 200 टू 400 एग्स आर लेड पर फीमेल. टोटल लाइफ साइकिल रेंजेस फ्रॉम 20 to 22 days. पूरा लाइफ साइकिल जो है एग लेइंग से अडल्ट फॉर्म तक सब कंप्लीट होता है, 20 to 20 days में कंप्लीट हो जाता है लाइफ साइकिल. डैमेज कैसे करता है कॉटन प्लांट को. इन्फेस्टेशन मीन्स अटैक. इन्फेस्टेशन जनरली स्टार्ट्स विथ शूट बोरिंग. जैसे ये अंडे हैच होते हैं और छोटे लार्वा उसमें से फर्स्ट इंस्टार लार्वा निकलते हैं, दे स्टार्ट बोरिंग. बोरिंग मतलब छेद बनाते हैं. कहां पर? तो सॉफ्ट टिश्यू जो होता है, सॉफ्ट टिश्यूज, टेंडर लीव्स, टेंडर शूट्स और जो फ्लावर छोटे छोटे फ्लावर बर्ड्स होते हैं और जो छोटे बॉल्स होते हैं कॉटन बॉल्स, वहां पे वो बोरिंग स्टार्ट करते हैं और उसके अंदर घुस जाते हैं. इन्फेस्टेशन जनरली स्टार्ट्स विथ अ शूट बोरिंग. मोस्टली सॉफ्ट ग्रोइंग टिश्यू इज अटैक्ड. सॉफ्ट ये सब छोटे वाले जो होते हैं यंग बर्ड्स, वो सॉफ्ट होते हैं, जहां बोर करना इजी होता है, टर्मिनल पार्ट में होते हैं. अटैक इज मोर टू फ्लावर बर्ड एंड यंग बॉल्स. Attack is more to flower buds and young balls. Drying and dropping of terminal shoots during pre-flowering stage. Shedding and drying of young balls. Flaring up of bracts of young flower buds called flared squares. Flaring up मतलब ये जो छोटे young flower bud होते हैं, ये young flower bud पूरे खिलने से पहले ही वहां इन्फेस्टेशन होने से वो प्रीमैच्योर ओपन हो जाते हैं, प्रीमैच्योर खिल जाते हैं, प्रीमैच्योर स्प्रेड हो जाते हैं. दैट इज कॉल्ड फ्लेयर्ड स्क्वेयर और फ्लेयरिंग अप ऑफ द फ्लावर. जो प्रीमैच्योर खिल जाते हैं फ्लावर, जो जर्मिनेशन, जो आगे काम में नहीं आने वाले हैं कोई फ्रूट्स वगैरह बनाने में, दैट इज कॉल्ड फ्लेयर्ड स्क्वेयर. शेडिंग एंड ड्राइंग ऑफ यंग बॉल्स. होल्स ऑन बॉल्स एंड रॉटिंग ऑफ बॉल्स. ये बोरिंग करने से उसमें होल्स बनते हैं और रॉटिंग मतलब सड़ना, वो बॉल्स का सड़ना चालू हो जाता है. क्यों? बिकॉज सेकेंडरी अटैक ऑफ फंगस एंड बैक्टीरिया. फंगस और बैक्टीरिया का अटैक होने से वो बॉल्स जो होते हैं सड़ने लगते हैं, सड़ने से ड्राई होने लगते हैं, फिर उसका शेडिंग हो जाता है मतलब गिर जाते हैं. मतलब जो हमारा प्लांट है कॉटन का प्लांट, उसमें ये इन्फेस्टेशन होने से उसमें अगर 100 फ्लावर है या यंग बर्ड्स है तो सब अगर गिर गए तो हमें प्रोडक्शन कुछ नहीं मिलेगा. सो दैट इज कॉल्ड इन्फेस्टेशन और अटैक ऑफ द this insect on the cotton plant. Here this diagram showing the stages which we have seen in the damage part. Drying and dropping of the terminal shoot during pre-flowering stage. ये terminal part है cotton plant का. Infestation होने से यह dry होने लगता है, मर जाता है और यहां से ये नीचे गिर जाता है.
ये यंग बॉल है, यंग बॉल, इसको ये छेद बनाने की वजह से इसमें बैक्टीरियल फंगल इन्फेक्शन हो गया, ये पूरा सड़ गया, ड्राई हो गया और ये फिर यहाँ से ये गिर जाएगा। शेडिंग एंड ड्राइंग ऑफ यंग बॉल्स, होल्स ऑन बॉल्स एंड रॉटिंग ऑफ बॉल्स, ए होल एंड दिस रॉटिंग। फ्लेयरिंग ऑफ ब्रैक्स, ये यंग फ्लावर है, ये यंग फ्लावर इमेच्योर होने से पहले ही खिल गया, मैच्योर होने से पहले ही खिल गया, अब इससे कोई बॉल नहीं बनेगा। फ्लेयरिंग ऑफ अ ब्रैक्स ऑफ यंग फ्लावर बड्स कॉल्ड फ्लेयर्ड स्क्वेयर्स, फ्लेयर्ड स्क्वेयर यूजलेस फ्लावर है, ये इसमें से कोई फ्रूट नहीं बनेगा, इससे बॉल नहीं बनेगा। सो दिस आर द थिंग्स ऑफ अटैक और इन्फेस्टेशन, दैट इज कॉल्ड इन्फेस्टेशन। नाउ हाउ टू कंट्रोल इट, मैनेजमेंट ऑफ दिस पेस्ट, इसको कंट्रोल कैसे करना है, इसका मैनेजमेंट कैसे करना है। तो फर्स्ट पॉइंट इज अवॉइड कंटिन्यूअस क्रॉपिंग ऑफ कॉटन इन द सेम एरिया। तो जो फार्मर होते हैं उन्हें ये अवॉइड करना है कि एक ही कॉटन का क्रॉप, कॉटन का ही क्रॉप उस सेम खेत में, सेम फील्ड में सालों साल न लिया जाए। अवॉइड कंटिन्यूअस क्रॉपिंग ऑफ कॉटन इन द सेम एरिया, वाई, बिकॉज इसके जो कॉटन के पेस्ट होते हैं ये जमीन के अंदर या फिर जो ट्रैश मटेरियल होता है कॉटन का, आफ्टर हार्वेस्टिंग जो ट्रैश मटेरियल होता है उसके अंदर ये कॉटन के पेस्ट रहते हैं एक स्टेज में या फिर प्यूपल स्टेज में, डॉर्मेंट स्टेज में रहते हैं, और फिर नेक्स्ट सीजन में फिर वो अटैक करते हैं और सीवियर अटैक करते हैं। इसलिए कंटिन्यूअस एक ही स्टाइल का क्रॉप नहीं लेना चाहिए, दैट इज कॉल्ड मोनोक्रॉपिंग। अवॉइड मोनोक्रॉपिंग मतलब एक ही क्रॉप कॉटन का नहीं लेना है, सो व्हाट वी हैव टू प्रीफर मिक्स क्रॉपिंग, मिक्स क्रॉपिंग विथ सॉर्गम, कैस्टर, ग्राम, सोयाबीन एज ए इंटरक्रॉप। इंटरक्रॉप इसका मतलब क्या हुआ कि कॉटन का जो फील्ड है उसमें चार रोज हमें कॉटन की लगाना है, चार रोज कॉटन की लगाने के बाद फिर दो रोज दूसरे क्रॉप की, मतलब सॉर्गम, ज्वार और कैस्टर, एरंड या फिर तुअर दाल, सोयाबीन, ऐसे दो रोज उसकी लगाना है, फिर अगेन फोर रोज ऑफ कॉटन, अगेन फॉलोड बाय टू रोज ऑफ तुअर दाल, लाइक दिस, दैट इज कॉल्ड मिक्स क्रॉपिंग। हियर वी कैन यूज टू क्रॉप्स और थ्री क्रॉप्स इन द सेम फील्ड। इससे फायदा क्या होता है, इससे फायदा अटैक एकदम से स्प्रेड नहीं होता, क्योंकि बीच में ये दूसरा क्रॉप होने से बैरियर बन जाता है, और बैरियर बनने से इंसेक्ट्स दे कैन नॉट मूव इजीली फ्रॉम दिस रोज टू दैट रोज, सो अटैक जल्दी से ध्यान में आता है और लिमिटेड एरिया में होता है और वी कैन कंट्रोल प्रॉम्प्टली। सो दैट इज द यूज ऑफ मिक्स क्रॉपिंग। सो नाउ डेज मिक्स क्रॉपिंग इज वेरी मच प्रीफर्ड रादर देन द कंटिन्यूअस मोनोक्रॉपिंग। मोनोक्रॉपिंग पे अटैक ज्यादा होता है और फुल स्केल में, कंप्लीट खेत में, पूरे फील्ड में हो जाता है, यहाँ पे लिमिटेड एरिया में होता है। रिमूवल एंड डिस्ट्रक्शन ऑफ क्रॉप रेसिड्यूज टू अवॉइड कैरी ओवर द पेस्ट ऑफ नेक्स्ट सीजन। हार्वेस्टिंग होने के बाद जो ट्रैश मटेरियल बचता है खेत में, वो वहां से खेत में से रिमूव करना है, उसका डिस्ट्रक्शन करना है, उसको जला देना है या फिर उसका फर्टिलाइजर्स करके उसको डंप करना है। क्यों? क्योंकि अगर हम वैसा नहीं करते हैं तो खेत के अंदर जो रेसिड्यूज रहेंगे उसमें ये पेस्ट डॉर्मेंट स्टेज में रहेगा और नेक्स्ट सीजन में फिर प्रॉब्लम करेगा। सो टू अवॉइड कैरी ओवर फॉर द नेक्स्ट सीजन वी हैव टू रिमूव एंड डिस्ट्रक्ट द क्रॉप रेसिड्यूज। नेक्स्ट पॉइंट इज जुडिशियस यूज ऑफ नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर्स एंड वाटर। जुडिशियस यूज मीन्स सेंसिबल यूज, वाइज यूज, दिमाग लगा के काम करना है, कि अननेसेसरीली यूज नहीं करना है नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर, जिसकी वजह से ये खेत जो हमारे सॉइल है वो खराब हो जाएगा। ज्यादा इरिगेशन करने से, ज्यादा पानी देने से जमीन खराब हो जाती है, खेत खराब होता है, सॉइल क्वालिटी, सॉइल खराब हो जाती है नाइट्रोजनस। सो जुडिशियस यूज ऑफ, जितना उचित मात्रा में लगता है और उचित टाइम पे जो होना चाहिए उतना ही करना है, दैट इज कॉल्ड जुडिशियस। जुडिशियस मीन न्याय संगत, एक्चुअली द मीनिंग इज न्याय संगत,
बट हियर वी कैन यूज यू उचित मात्रा में और वाइज वाइज यूज और सेंसिबल यूज ऑफ दिस नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर्स एंड वाटर. देन हियर दीज आर द थ्री पॉइंट्स ऑफ बायोलॉजिकल कंट्रोल. यूज ऑफ पैरासिटॉइड ट्राइकोग्रामा स्पेसीज. This trichogramma is a hymenopteran parasite and that is used in biological control and nowadays this is used for cotton control, pest control of cotton. Use of predator Chrysoparla, this is a predator. Use of Bacillus thuringiensis, this is bacteria. Again, it is a very useful and prominent biological control agent, Bacillus thuringiensis. In insecticidal control, there is a use of carbaryl, endosulfan, cypermethrin. These are the insecticides can effectively use against this management of this pest. Use of light trap or pheromone trap. Trap matlab here in this figure, for your understanding, shown the figure trap. Trap इसमें लाइट होता है, व्हाइट लाइट एंड इंसेक्ट्स, अडल्ट इंसेक्ट्स, मेल फीमेल्स, दे आर अट्रैक्टेड टुवर्ड्स द लाइट एट द नाइट टाइम एंड वंस इट इज एंटर इन टू दिस ट्रैप दे आर फॉलन इन टू दिस कंटेनर, अटैच कंटेनर, सो दे कैनॉट एस्केप. हियर दे गेट किल्ड बिकॉज ऑफ द केरोसिन इज देयर एंड दे गेट किल्ड. सो इन दिस वे वी आर डिस्ट्रॉइंग द अडल्ट मेल्स एंड फीमेल्स. सो इफ वी डिस्ट्रॉय मैक्सिमम मेल्स एंड फीमेल्स, देर विल बी नो मेटिंग. No mating means no egg laying means no larva. So this is indirect method of using the light trap for the destruction, collection and destruction of the adult. Similarly, there is a pheromone trap. Pheromone, like hormone, hormone is the internal secretion, pheromone is the external secretion of insect. Pheromone, jaise फीमेल सेक्स फिरामोन होता है, फीमेल सेक्स फिरामोन इंसेक्ट में, फीमेल इंसेक्ट जो होता है वो एक्सटर्नली एक फिरामोन सिक्रीट करता है, दैट इज कॉल्ड सेक्स फिरामोन. दैट फिरामोन इज फॉर द अट्रैक्शन ऑफ मेल फॉर कॉपुलेशन और मेटिंग. सो दैट फिरामोन, फीमेल सेक्स फिरामोन, साइंटिस्ट दे हैव आइडेंटिफाइड एंड दैट कैन बी प्रोड्यूस इन टू द लेबोरेटरीज एंड दैट फिरामोन वी कैन यूज. And we keep that pheromone here. So that's why all males surrounding in vicinity, jitne bhi males hain, that males are attracted towards this pheromone. And these males, they are trapped into this polythene bag and then they killed. So because of this one sex, that males are killed. And if the one sex is killed, the mating, there will be no mating. And no mating means no egg laying. So nowadays this light trap and pheromone trap is used for this management of the pest. So here we have finished the first pest of agricultural pest, that is the cotton spotted bollworm. Thank you very much.